होली से पावन अवसर पर एक हास्य रचना ने रूप लिया, वह आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। निश्चित ही आपको आनंद आएगा। लीजिए हास्य विलेख को सुनिए। शीर्षक है कवि रंगीला वाह की गदेराज संग प्रेम होली। कवि रंगीला वाह की गदेराज संग प्रेम होली का। होली का दिन था। सुबह सुबह हम अपने मित्र रंगीला वाह से मिलने पहुँचे बड़े चाह से। वहाँ होली का दृश्य देखकर हम अचंभित रह गए। हमारी हंसी भी छूट रही थी। वहाँ का दृश्य देखकर हमने देखा रंगीला वाह जी गधे को टीका लगा माला पहनाकर गले लगा रहे हैं, खुशी से चहचहा रहे हैं। रंगीला वाह जी पूरे रंग में थे। हम पास हंसते हुए ने देखा, उनके पास गए, पर गधे के प्रेम में उन्होंने हमें कर दिया अनदेखा। हंसते हुए हमने उन्हें देखा, पर गधे प्रेम में उन्होंने हमें कर दिया अनदेखा। हमने अपनी ओर आकर्षित करने को हंसते हुए उनके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, अरे रंगीला वाह जी, ये क्या कर रहे हो? हम तो सुबह सुबह होली पर आपसे गले मिलने आए हैं और आप गधे को गुलाब का टीका लगा माला पहनाकर गले लगा रहे हैं। क्या सुबह सुबह ही भंग से गला कर लिया? हमने अपनी आकर्षित करते हुए उनके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, अरे रंगीला वाह जी, ये क्या कर रहे हो? हम तो सुबह सुबह होली पे आपसे गले मिलने आए हैं और आप गधे राज को गुलाल का टीका लगा माला पहना रहे हो और गले लगा रहे हो। क्या सुबह सुबह ही भंग से गला तर कर लिया या भारी जवानी में सठिया गए हो? रंगीला वाह जी को लगता है हमारी हंसी ठिठोली पसंद नहीं आई। वो तिल मिलाते हुए खींचते हुए बोले, भंग तो यार तुमने चढ़ाई होगी, हम तो प्यार के रंग में रंगे हैं। उनकी बात सुनकर हमें मीरा का पद याद आने लगा और पद की पैरोडी बनाकर गुनगुनाने लगा। मेरे तो प्रिय गधेराज दूसरा न कोई, खिल गई प्रेम डाली फैल गई प्रेम डाली, कहा करे कोई। हमने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, आप रंगे रहो प्यार में, पर यार ये तो बताओ, होली के दिन सुबह सुबह ही गधे के साथ ये क्या शौक फरमा रहे हो? गधे को गुलाल का टीका लगा खिलखिला रहे हो। क्या होली पर भाभी जी मायके चली गई? जो फूले नहीं समा रहे हो? रंगीला वाह जी तो गधे प्रेम में पूरी तरह डूबे हुए थे। गधे के गले में हाथ डालकर ऐसी मीठी वाणी बोले जैसे मुंह में गुलाब जामुनी चाशनी में शिव बोले, यार नेताजी, तुम कोई काम धाम तो करते नहीं हो, भाषण का घिसा पिटा राग सुनाते हो, फिर भी माला पाते हो, जबकि यह बेचारा इतना वजन उठाता है और हमें मधुर आवाज़ से सतराग भी सुनाता है। असल में तो अनिल माला का हथियार ये है। आज सुबह सुबह इसने हमारे घर के दरवाजे पे आकर प्रेममयी मधुर आवाज़ में सतराग सुनाया। गहरी नींद से हमें उठाया, हमें होश आया। हमने सोचा, यार रंगीला, वास्तव में ये गधे राज ही तो हमारा सच्चा साथी है। हम कभी बाद में हैं, पहले धोबी हैं। जैसे आप पहले नेता हो, बाद में कवि हो। हमें बार बार नेता कहने पे हमने उन्हें टोकना चाहा,
पर वो अपने गधे प्रेम में लगे हुए थे। हाँ हाँ, वो अपनी बात चालू की उन्होंने। हाँ, तो मैं कह रहा था कि हम कभी बाद में हैं, पहले धोबी हैं, और हमारा सच्चा साथी ये गधे महाराज ही हैं। फिर उन्होंने हमारी ओर मुँह घुमाकर बोले, हम तो हर साल सबसे पहले आपको गुलाल का टीका लगा, माला पहनाकर आपको गले लगाते थे। हमें गलती का हो गया है भान। हम तो हर साल सबसे पहले आपको गुलाल का टीका लगा के माला पहना के गले लगाते थे। हमें गलती का हो गया है ध्यान, हमें मिल गया है ज्ञान। हमने अपनी गलती को सुधार लिया है। आज हमने आपकी जगह पहले अपने प्रिय साथी गधेराज जी को गुलाल का टीका लगाया है, माला पहनाकर गले लगाया है। हमने कहा ठीक है यार, पर तुम तो जाति से ब्राह्मण हो, धोबी नहीं। रंगीला दार्शनिक भाव से बोले, हम जाति से जन्म से ब्राह्मण हैं, परंतु असल में हम ड्राई क्लीनिंग की दुकान चलाते हैं। अंग्रेजी में ड्राई क्लीनिंग बोर्ड इतरा रहे हैं और कर्म के सबूत को नकार रहे हैं। हमने कहा ठीक है यार, तुम तो वो जाति से ब्राह्मण धोबी नहीं हो। रंगीला बड़े दार्शनिक भाव से बोले, हम जन्म से जाति से ब्राह्मण हैं, पर कर्म से ड्राई क्लीनिंग की दुकान चलाते हैं। अंग्रेजी में ड्राई क्लीनिंग बोर्ड इतरा रहे हैं और कर्म के स्वरूप को नकार रहे हैं। फिर शायराना अंदाज में बोले, हमें हो गया है भान, हमें हो गया है ज्ञान, जिससे अब तक हम थे अनिल। हमें हो गया है ज्ञान, हमें हो गया है ज्ञान, जिससे हम थे अब तक दिल, प्यारे मित्र अनिल। फिर बड़े शायराना अंदाज से बोले, अब हमें हो गया है भान, हमें हो गया है ज्ञान, जिससे अब तक थे अब दिल, प्यारे मित्र अनिल। इतना कहकर रंगीला जी ने बड़े प्यार से गधेराज जी की पूंछ को सहलाया। इतना कहकर रंगीला जी ने बड़े प्यार से गधेराज जी की पूंछ को सहलाया। लगता है गधेराज जी को उनका ये अंदाज नहीं भाया। गधेराज जी ने सब राग गाते हुए अपनी आदतानुसार घूमकर अपनी पिछली टांगों और दुलत्ती को रंगीला महाराज जी के चेहरे पे चलाया। इतना कह राज ने बड़े प्यार से गधेराज जी के प्यारी पूछ को सराया। लगता है गधेराज जी को प्यारी पूछ को गया, इतने में गधेराज को ये नहीं भाया। गधेराज जी ने सब राग गाते हुए और आदतानुसार घूमकर अपनी पिछली टांगों और दुलत्ती को रंगीला महाराज जी के चेहरे पे चलाया। हमारे मित्र के मुँह से निकल गया, आए हो, हमारे मित्र के मुँह से निकला, आए हो। हमारे मुख से निकल गया, क्या ज़बरदस्त प्यार है वाह। हमारे मुख से निकल गया, क्या ज़बरदस्त प्यार है वाह। हमारा रंगीला मित्र गधे की प्यार भरी दुलत्ती पाकर रक्त नंजित मुँह गाल लिए चित्त पड़े थे, और हम उन्हें इस हाल में देख ठगे से खड़े थे। हमें आ रही थी हंसी भी देख कर के बेचारे कवि रंगीला राह की ऐसी रक्त रंजित होली। अंत में फिर ये पंक्तियाँ देखिए। गधेराज जी ने सप्ताह गाते हुए आदित्य अपने पिछली टांगों को चलाया, रंगीला बाहर के चेहरे पर चलाया। हमारे मित्र रंगीला बाहर से निकल गया, हमारे मुख से निकल गया, क्या ज़बरदस्त प्यार है वाह। हमारे रंगीला मित्र गधे की प्यार भरी दुलत्ती पाकर रंत रंजित मुँह गाल लिए चित्त पड़े थे, और हम उन्हें इस हाल में देखे ठगे से खड़े थे। हमें आ रही थी हंसी भी देख करके बेचारे रंगीला राह की ऐसी होली। बंधु नमस्कार, प्रयास किया है, बताइए कैसी लगी। अच्छी लगी शेयर कीजिएगा, आपके प्रोत्साहन से और अच्छा लिखने की प्रेरणा मिलती है। धन्यवाद।